हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी दोस्तों मित्रों का फिर से मेरे नए वीडियो में। दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा कि आप शॉर्ट वीडियो कैसे एडिट कर सकते हैं, वो भी कॉमेडी वीडियो। मतलब कॉमेडी वीडियो में जो हम लोग फनी साउंड इफेक्ट लगाते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग कैसे शॉर्ट वीडियो एडिट कर सकते हैं। परफेक्ट वीडियो मतलब कॉमेडी वीडियो भी आप एडिट कर सकते हैं, और वैसे भी कोई भी अगर आपको शॉर्ट वीडियो एडिट करना है, फनी कॉमेडी या कोई भी शॉर्ट एडिट करना, तो एडिट करने का मेन तरीका मैं आज आपको बताऊंगा। बहुत ही आसान, 2 मिनट में आप इतनी अच्छी वीडियो एडिटिंग सीख जाएंगे। बस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा। और मैं आपको आज बिल्कुल पूरा परफेक्ट तरीका सिखा दूंगा कि आप शॉर्ट वीडियो कैसे एडिट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। और अब मैं करता हूँ अपनी फ़ोन स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन, और आप लोग इधर देख सकते हैं कि कैसे कैसे कौन कौन से स्टेप पर आपको जाना है। वीडियो लास्ट तक देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों वीडियो आपको एक एडिटर की ज़रूरत पड़ेगी, और हमारी नज़र में सबसे अच्छे 2 ही एडिटर हैं, एक तो VN ऐप, दूसरा काइनमास्टर। तो मैं सबसे ज़्यादा एडिट करता हूँ VN ऐप से। तो आप VN ऐप एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा प्ले स्टोर में जाकर। हमारे में पहले से इंस्टॉल है, तो इसलिए हम इसको ओपन करते हैं। तो दोस्तों देखिए, हमने VN ऐप को ओपन कर लिया है। ये देखिए इस तरीके का इंटरफेस आएगा आपके सामने। इसके बाद हमको जाना है प्लस के आइकन पर। ये जो प्लस का निशान बना हुआ है, प्लस के आइकन पर जाना है। उसके बाद जाना न्यू प्रोजेक्ट पर, और उसके बाद दोस्तों आ जाएगा हमारा पूरा गैलरी खुलकर, हमारे फ़ोन की गैलरी। उसके बाद वीडियो पर जाना है। वीडियो के बाद जिस वीडियो पर आपको एडिटिंग करनी है, वो वीडियो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। तो जैसे कि हमारे पास एक वीडियो है ये वाली, तो हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पर जाते हैं। नेक्स्ट पर जाने के बाद इस तरीके का आ जाएगा पूरा हमारा इंटरफेस, और ये रेशियो होगा दोस्तों 9:16। इसको 9:16 में आपको सेलेक्ट कर लेना है, जो कि ऊपर ये बना हुआ है, देख लीजिए इसी में VN ऐप में ऊपर बना हुआ रेशियो, इस पर आपको सेलेक्ट करके 9:16 में कर लेना है। अब हमारा ये 9:16 में आ गया रेशियो पूरा। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये हमारी वीडियो दोस्तों 38 सेकंड की, तो इसमें से थोड़ी सी वीडियो लगभग आधा सेकंड या 1 सेकंड की वीडियो आगे की हम ट्रिम कर देंगे, काट देंगे। जितनी की आपको वीडियो तैयार करनी है, बनानी है, सबसे पहला काम आपको उतनी वीडियो कटिंग करके काट लेनी है। तो थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे इसको हम, और यहाँ से भी हम इसको काटे दे रहे हैं। इतना हम काट देंगे आगे का पार्ट, फालतू का पार्ट, इसको हमने काट दिया। ऐसे दोस्तों पीछे आएंगे, पीछे भी थोड़ा सा पार्ट हम काट देंगे इसका, इस तरीके से। अब हमारी ये वीडियो आ गई पूरी। अब इसमें दोस्तों हम जो आपको ये एडिटिंग सिखा रहे हैं, हम इसमें अभी फनी साउंड इफेक्ट लगाएंगे, हंसने वाले और इमोजी वगैरह जो भी है वो। और इस तरीके से आप कोई भी वीडियो आपको जो भी एडिट करनी है, तो इस तरीके से आप एडिट कर सकते हैं। अब इसका हमको थोड़ा कलर, अभी अच्छी नहीं लग रही वीडियो, तो उसका कलर आपको थोड़ा चेंज करना है। तो सबसे पहला ऑप्शन इसमें देखिए नीचे दिया हुआ है फिल्टर का। फिल्टर पे जाइए और एडजस्टमेंट पर जाइए, क्योंकि फ़िल्टर पहले वाले आप करेंगे थोड़ा सा धुंधला आ जाएगा। एडजस्टमेंट सेकंड ऑप्शन पर जाइए। उसके बाद हम थोड़ी सी इसको कंट्रास्ट को बढ़ा देंगे हल्का सा, और उसके बाद दोस्तों ब्राइटनेस को भी थोड़ा सा बढ़ा देंगे। उसके बाद और भी देखिए सैचुरेशन है और वाइब्रेशन है, जो भी आपको अपने हिसाब से करना है वो आप एडजस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद अप्लाई ऑल पे कर दीजिएगा। तो अभी देखिए हमारी वीडियो ऐसी चल रही है। अब हम इसमें लगाएंगे फ़नी साउंड इफ़ेक्ट, क्योंकि ये हमारी वीडियो बनी है बिना बोले वाली, मतलब बोला हमने नहीं है इसमें हम फ़नी साउंड इफ़ेक्ट लगाएंगे। तो इसको दोस्तों फ़नी साउंड इफ़ेक्ट लगाने के लिए सबसे ऊपर देखिए म्यूजिक का ऑप्शन बना हुआ है। म्यूजिक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और म्यूजिक पर जाएंगे, और यहाँ पे हमारे माई म्यूजिक पर जाएंगे फिर, और यहाँ पर देखिए पूरी हमारी म्यूजिक लाइब्रेरी आ गई है। तो म्यूजिक लाइब्रेरी पर हम जाएंगे। उसके बाद हम यहाँ से म्यूजिक सेलेक्ट करेंगे जो हमको लगानी है। जैसे कि हमको पहले सुन लेंगे इसको ऑन करके। हैंग कर रहा है हमारा फोन ज़्यादा। बहुत सारी हमारे में पड़ी हैं, इसलिए ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। पहले तो उससे हम ये लगाएंगे, अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो ये वाली जब हम
साउंड इफेक्ट लगाएंगे तो आपकी ऑडियंस रुकेगी इस पर कि अभी इसमें क्या है आगे, जो अभी मज़ा आएगा वीडियो इसने कहा है, तो इसका मतलब इस वीडियो में आगे क्या दिखाया जाएगा। तो सबसे पहला तो हम ये लगाएंगे। तो इसको हमने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पर, और देखिए इसको भी थोड़ा सा हम आगे काटेंगे, जहाँ से वो कहेगा कि अभी मज़ा आएगा ना वीडियो, वहाँ तक रखेंगे, उसके आगे का पार्ट काट देंगे यहाँ से। इसके आगे का पार्ट हम काट देंगे और उसको कर देंगे डिलीट, और उसको थोड़ा सा आगे ले आएंगे खींच के इस तरीके से। अब देखिए शुरुआत से ये क्या बोलेगा हमारी वीडियो में, वीडियो। अब देखिए इतना हम फिर से काट देंगे इसके आगे का पार्ट, और इधर वाला राइट वाला उसको डिलीट कर देंगे। अब इतना केवल पार्ट अभी शुरू में बोलेगा। अब इसके बाद हम दूसरा साउंड इफेक्ट यहाँ पर लगाएंगे। फिर से हम म्यूजिक पर जाएंगे, म्यूजिक लाइब्रेरी में जाएंगे और इसमें जाएंगे, और फिर से दोस्तों दूसरी और का ढेर सारी हमारे में साउंड इफेक्ट पड़े हैं। और साउंड इफेक्ट आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, हमने इससे पहले वीडियो ये डाल दी है, फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं, और 2 मिनट के अंदर आप वो वीडियो देखिएगा, हमारी इसी चैनल पर पड़ी है, और उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। ये वाली देखिए, ये इसमें से कोई भी आप लगा सकते हैं, बढ़िया जो आपको लगे। ये वाली हम पहले सेट करेंगे, हे प्रभु हे हरिराम जगन्नाथम। अब देखिए हमारी शुरू से वीडियो कैसे चलेगी, देखिए हे प्रभु, ये देखिए। अब यहाँ से हम फिर और दूसरा लगाएंगे साउंड इफेक्ट। हमको दोस्तों कॉमेडी वीडियो में, फनी साउंड इफेक्ट इसलिए अलग चेंज करके लगाना है, क्योंकि इससे आपकी ऑडियंस रुकती रहेगी। फिर थोड़ा कुछ और बोलेगा, फिर हंसेगा, कहीं कुछ कहेगा, कहीं कुछ कहेगा। अब अगर आप एक ही लगा देंगे तो उससे ऑडियंस हमारी बोर हो जाती है। तो इसलिए अब हम यहाँ पर तीसरी साउंड इफेक्ट लगाएंगे, वो भी अभी आपको सिलेक्ट करके दिखाते हैं कौन सी लगा रहे हैं। अब हम यहाँ से हंसने वाली लगाएंगे साउंड इफेक्ट। एक ये लगा देंगे टेक्नोलॉजिया। अब इसको हम थोड़ा सा पहले काट देंगे, जहाँ पर ये बोलती है टेक्नोलॉजिया वहाँ से बोले रखेंगे, आगे का पार्ट काट देंगे और इसको थोड़ा सा खींच के इधर ले आएंगे, इससे जोड़ देंगे। अब देखिएगा कैसे बोलेगी हमारी है। अब ये टेक्नोलॉजिया बोलने लगी। अब देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारी, मतलब जहाँ पर ये महिला रोटी काट रही है वहाँ पर हमने लगा दिया टेक्नोलॉजिया। मतलब छोटे से ग्लास से रोटी काट रही हैं ये, तो छोटे से ग्लास से रोटी काटने के लिए ये नई टेक्नोलॉजी है, तो यहाँ पर हमने ये वाला साउंड इफेक्ट लगाया है कि नई टेक्नोलॉजिया। अब इसके बाद हंसने वाला लगा देंगे दोस्तों। कई साउंड इफेक्ट लगाने पड़ते हैं फ़नी कॉमेडी वीडियो में, क्योंकि इसमें बोला नहीं गया है, वरना तो आप एक ही लगा सकते हैं। तो हम आपको एक परफेक्ट, अब ये वाला लगा देंगे यहाँ पर, ये लास्ट में जाएगा ताकि लोग हंसें इस वीडियो को देखकर कि ये महिला क्या कर रही है। अब हमने यहाँ पर ये वाला लगा दिया। अब यहाँ पर हम एक और लगाएंगे, फनी, ये वाली फिर से ले आएंगे और उसको यहाँ सबसे लास्ट में लगा देंगे। अब देखिए दोस्तों हमारी पूरी जितनी म्यूजिक थी फनी साउंड इफेक्ट वो सारे लग चुके हैं अलग अलग। अब देखिए हम आपको चला कर दिखाते हैं ये कैसा बोलता है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हे प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद। ये क्या हुआ? अब देखो रोटी काट रहे हो टेक्नोलॉजी हो गया, फिर उसके बाद हंसने वाला आ गया, और लास्ट में अभी देखो ये वाला बोलेगा। ये देखिए रोटी का आटा
उन्होंने मुंह पे लगा लिया तो लास्ट में ये वाली आ गई। अब दोस्तों इस तरीके से हमारी ये वीडियो लगभग हो गई तैयार। अब इसमें क्या करना है, अगर आप चाहते हैं कि बीच बीच के पार्ट कट करके और कुछ इफेक्ट्स जैसे कलर आपकी वीडियो का चेंज हो जाए तो वो भी कर सकते हैं। अब हम देखो इसमें लास्ट में आएंगे, बिल्कुल जहाँ पर उन्होंने आटे का वो पूरा उठाकर टांगा है अपने मुँह पर, वहाँ का पार्ट हम काट लेंगे और वो उस पार्ट में लगाएंगे दोस्तों हम दूसरा साउंड इफेक्ट। वीडियो का काटेंगे हम, वीडियो का हमने पार्ट काटा और यहाँ पर देखिए 3 नंबर पर एक ऑप्शन दिया हुआ है फैक्स का। इस फैक्स वाले पर, इफेक्ट वाले पर क्लिक करेंगे और इस पर हम ब्लैक एंड वाइट फैक्स लगाएंगे। अभी देखिएगा इसी में ढूंढेंगे, कहीं ना कहीं मिलेगा। ब्लैक एंड वाइट वाला लगा देंगे या कुछ घूमने उमने वाला लगा देंगे। कोई भी साउंड इफेक्ट, वो वीडियो इफेक्ट आप लगा सकते हैं। जैसे ये हमने लगाया तो इसमें ये घूम गई या थोड़ा सा अच्छा लगने लगा, हिलने लगी, ये इसमें घूम गई, इसमें ये घूम गई। लेकिन हम लगाएंगे ये वाला सबसे लास्ट वाला, ये वाला। ये हमने देखिए साउंड इफेक्ट लगा दिया। अब ये जब चलेगा लास्ट में आएगा तो ये देखिए वीडियो कुछ इस तरीके से होगा, ये इस तरीके से दिखाई देगा, है ना दोस्तों। इसके बाद दोस्तों अगर आप कुछ इस पर लिखना चाहते हैं तो देखिए म्यूजिक के नीचे ऑप्शन लिखा हुआ टेस्ट, तो आप टेस्ट पर भी लिख सकते हैं। तो हम इस पर लिख के दिखा रहे हैं आपको। यहाँ पर हम लिखेंगे वेट फॉर एंड, पहले हिंदी है इंग्लिश लगा लें, WAIT वेट फॉर एंड, हमने ये लिख दिया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम इसका कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर हमने गए और यहाँ पर हमने देखिए ये टी वाले सब कलर आ रहे हैं। आपके जो आपने टेस्ट लिखा उसका कलर चेंज हो जाएगा, जो भी आप कलर, और इसको हम ऐसे यहाँ पर लाके सेट कर देते हैं बिल्कुल ऊपर, या तो नीचे सेट कर देते हैं यहाँ पर जहाँ पर इनका हाथ है, और इसको खींचकर थोड़ा बड़ा कर देते हैं और थोड़ा सा इसको भी बढ़ा देते हैं। अब देखिए वीडियो हमारी ऐसे चलेगी, वेट फॉर एंड लिख के आएगा। इससे दोस्तों क्या होता है, ऑडियंस आपके शार्ट पर लास्ट तक रुकती है। और इस तरीके से दोस्तों आप, ये तो हमने आपको अपना फ़नी वीडियो एडिट करके दिखाया है। कोई भी शॉट आप अगर एडिट करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप VN ऐप से में आइए और अपने शॉट को इसमें सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद उसका जो बेकार का पार्ट है उसको ट्रिम कर दीजिए, काट दीजिए, और फ़नी म्यूजिक लगा सकते हैं आप, या अपनी कोई म्यूजिक आपने डाउनलोड कर रखी है तो वो भी लगा सकते हैं, जो कॉपीराइट फ्री होती हैं वो लगा लीजिए। उसके बाद लास्ट में आइएगा तो ये देखिए ऊपर हमको इसको सेव करना अपनी गैलरी में। सबसे ऊपर देखिए ये एरो बना हुआ है ब्लू कलर का, इस पर क्लिक करेंगे और 1080 पर इसको एक्सपोर्ट कर देंगे। अभी ये देखिए 2 मिनट में हमारे फ़ोन में सेव हो जाएगी। उसके बाद आप इसको आराम से कहीं भी अपलोड कीजिए। अब ये आपकी ओरिजिनल वीडियो है, आप फेसबुक पर डालिए, इंस्टाग्राम पर डालिए या यूट्यूब पर डालिए और इसको डन कर देंगे यहाँ से। अब देखिए हमारी गैलरी में सेव हो गई है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी फ़नी कॉमेडी वीडियो बहुत ही अच्छी तरीके से एडिट कर सकते हैं VN ऐप से, जो कि हमने आपको दिखाया है। और आप जब एडिट करने लगेंगे, शुरू में आपको 1-2 वीडियो में थोड़ा भले दिक्कत आए, लेकिन जब आप धीरे धीरे एडिट करने लगेंगे तो आप एक बहुत ही परफेक्ट एडिटिंग सीख जाएंगे। क्योंकि दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है अगर हम इसमें, काफ़ी फंक्शन है, बहुत फंक्शन है, अगर हम एक फंक्शन आपको समझाते दिखाते हैं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। तो इसलिए हमने शॉर्ट में बनाई है अपनी वीडियो और आपको दिखाया है। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।